ये सर्दी के अय्याम चल रहे हैं, सर्दी का ज़माना चल रहा है और इस मौसम में खांसी, नज़ला, ज़ुकाम ये बहुत ज़्यादा होता है। गले की परेशानियाँ, फेफड़ों की परेशानियाँ, सांस लेने में परेशानियाँ, और ये सारी परेशानी जो है सर्दी लगने से होती है, बदपरहेज़ी से होती है, ठंडी चीज़ें इस्तेमाल करने से होती हैं और ठंडा पानी इस्तेमाल करने से होती हैं, और सर को खुला रखने की वजह से ये परेशानियाँ होती हैं। और फिर जब ये परेशानियाँ होती हैं तो एक बहुत बड़ी गलती ये करते हैं, जैसे नज़ला ज़ुकाम हुआ किसी को और अंग्रेज़ी दवाइयाँ लेनी शुरू कर दी। अंग्रेज़ी दवाइयाँ नज़ले को, ज़ुकाम को बिगाड़ के रख देती हैं। बिगाड़ने का मतलब यह है कि जो नज़ले का पानी होता है, नज़ले के पानी को अंग्रेज़ी दवाइयाँ एलोपैथिक नसों में, नालियों में, रगों में खुशक कर देती हैं, जिसकी वजह से क्या परेशानी होती है, आधी शीशी का दर्द, दर्द शकीक का जिसको हिकमत बोलते हैं, यानी आधे सर का दर्द, और इसी तरीके से आँखों की परेशानी हो जाती है, कानों में कम सुनने की परेशानी हो जाती है। तो ये बहुत सारी परेशानियां हो जाती हैं। अगर वो सारी परेशानियां मैं बताने लगूँ तो वीडियो लंबी हो जाएगी। तो ये क्यों होती है कि बदपरहेज़ी की वजह से नज़ला ज़ुकाम हुआ और फिर उसके बाद गलती ये कि एलोपैथिक दवाइयाँ लेनी शुरू कर देते हैं। वक्ती तौर पर वो नज़ले को खुशक कर देती है, रगों में, नालियों में। तो पेशेंट और मरीज़ ये समझता है कि मेरा नज़ला ठीक हो गया, हालांकि ठीक नहीं हुआ और ज़्यादा बिगड़ गया, और इसका बिगाड़ आगे जाके फिर समझ में आता है। तो अगर किसी को नज़ला है, ज़ुकाम है, नमूनिया है, सांस लेने में परेशानी हो रही है, तो इसके लिए बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा मैं आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। और ये नुस्खा ऐसा है कि जिसको हर कोई बना सकता है और कहीं भी ये नुस्खा आराम से मिल जाएगा। और इस नुस्खे में बहुत ही सस्ती चीज़ें हैं, ज़्यादा महंगी नहीं है, ज़्यादा महंगा नुस्खा नहीं है। तो इस नुस्खे को बनाएं और फ़ायदा हासिल करें और अपनी दुआओं में याद रखें। चलिए अब मैं नुस्खा आपको बताता हूँ कि नुस्खे में क्या क्या चीज़ लेना है आपको। नुस्खे में लेनी है आपको मुलेठी, और मुलेठी छिली हुई लेनी है, जो उसका ऊपर का जो परत होती है, जो छिलका होता है मुलेठी के ऊपर का, उसको छील लें ज़रा। एक तो मुलेठी लेनी है और दूसरा सौंफ लेनी है, लिसोड़ा लेना है, और नाव लेना है, दारचीनी और खिदमी। ये कितनी चीज़ें हो गई? ये हो गई 1 2 3 4 5 6, ये 6 चीज़ें हो गई। ये 6 चीज़ें आपको 100 ग्राम लेनी है। ये 6 चीज़ें आपको 100 ग्राम लेनी है। फिर इसके बाद में आपको मुनक्का लेनी है, गाव ज़बान लेनी है, गुलबनफ्शा लेना है, और गुले सुर्ख। गुले सुर्ख यानी गुलाब के फूल लेने हैं। तो ये कितनी चीज़ें हो गई? ये बाद में हो गई 4 चीज़ें, 1 2 3 4। ये 4 चीज़ें लेनी हैं 50-50 ग्राम। तो अब इनको क्या करना है? इन तमाम चीज़ों को मोटा मोटा कूट लेना है हावन दस्ते में। जो इमाम दस्ता होता है उसमें इसको कूट लेना है मोटा मोटा करके, और फिर इसको मिक्स कर लेना, सबको मिला लेना है, और किसी पॉलीथीन में या किसी जार में इसको महफूज करके रख लेना है। अब करना क्या है? इसमें से 8 ग्राम लेना है आपको। 8 ग्राम ये लेना है जो मोटा मोटा आपने कूटा है, ये दवाइयाँ कूटी हैं, और 150 ग्राम पानी लेना है। 150 ग्राम पानी में इन चीज़ों को डाल दें रात में, और सुबह तक इसको भीगी रहने दें। सुबह को उस 150 ग्राम पानी को धीमी धीमी आंच पर इतना पकाएं कि 120 ग्राम या 125 ग्राम पानी रह जाए। फिर इस पानी को आप निचोड़ कर, छान कर पी लें, और इसमें आप थोड़ा सा शक्कर भी मिला लें, और गरम गरम चाय की तरह पीना है इसको। याद रखना, इसके इस्तेमाल करने से आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, फेफड़ों की नालियों में जो सूजन आ जाता है वो, और नमूनिए की परेशानी, सांस लेने में परेशानी, ये तमाम परेशानियां इस नुस्खे से आपकी ठीक हो जाएंगी।
इंशाअल्लाह अल्लाह का नाम लेके बिस्मिल्लाह पढ़ के इस नुस्खे को इस्तेमाल करें। बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है और आम तौर पे हकीम लोग इस नुस्खे को इस्तेमाल अपने मरीज़ों के लिए कराते हैं। अल्लाह से दुआ भी करें कि अल्लाह ताला तमाम बीमारियों से महफूज फरमाए और इस नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह इन तमाम परेशानियों से आप ठीक हो जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।